राम जय श्री राम। ओ आज मिथिला नरे निहाल सखिया, आज मिथिला नगरिया निहाल सखिया, चारों भैया चारों दूल्हा में बड़का कमा सखिया, चार दूल्हा में बड़का कमा सखिया, आज मिथिला नगरिया में निहाल सखिया, आज मिथिला नगरिया निहाल सखिया, चारों दूल्हा में बड़का कमाल सखिया, चारों दूल्हा बड़का कमाल सखिया, माथे पड़ी मोर कुंडल सोहे कनवा, माथे पड़ी मोर माथे पड़ी मोर कुंडल सोहे कनवा, माथे पड़ी मोर कुंडल सोहे कनवा, गोरे गोरे गजर कारे कारे कजरार नया, कारे कारे कजरार झुल नयनवा, कारे कजरार झुल नयनवा, लाल चंदन के सोहे लाल चंदन सोहे इनके भा सखिया, लाल चंदन सोहे इनके भा सखिया, चार दूल्हा में बड़का कमाल सखिया, चम्मा लाल चंदन सोहे इनके भाल सखिया, लाल चंदन सोहे इनके भाल सखिया, चारों दूल्हा में बड़का कमाल सखिया, चारों दूल्हा में बड़का कमाल सखिया, आज मिथिला नगरिया निहाल सखिया, आज मिथिला नगरिया निहाल सखिया, चारों दूल्हा में बड़का कमाल सखिया, चारों दूल्हा में बड़का कमाल सखिया, सावर सावर गोरे गोरे गोर जहान है, सावर सावर गोरे जोड़िया जहान है, सावर सावर गोरे जोड़िया जहान है, अखियाँ न देख नहीं कान है, अखियाँ न देख सुनही कहीं कान है, सावर सावर गोरे जोड़िया जहान है, अखियाँ न देख लीन नहीं न कान है, जग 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 जोड़ी जिए बेमिसाल सखिया, जग जग जोड़ी जिए बेमिसाल सखिया, चारों दूल्हा में बड़का कमाल सखिया, जग जग जोड़ी जिए बेमिसाल सखिया, जग जग जोड़ी जिए बेमिसाल सखिया, चारों दूल्हा में बड़का कमाल सखिया, दूल्हा में बड़का कमाल सखिया, आज मिथिला नगरिया निहाल सखिया, आज मिथिला नगरिया निहाल सखिया, चारों दूल्हा बड़का कमाल सखिया, चारों दूल्हा में बड़का कमाल सखिया, जगमग मगन मगन धरतिया, गगन मगन आज मगन धरतिया, देखी देखी दूल्हा की सावरी सूरतिया, देखी देखी दूल्हा की सावरी सूरतिया, बाल वृद्ध नर नारी सब यहाँ सखिया, बाल वृद्ध नर नारी सब यहाँ सखिया, चार दूल्हा में
बड़े का कमाल सखिया चारों दूल्हा में, बड़े का कमाल किया। बाल वृद्ध नर नारी सब बिहार सखिया, बाल वृद्ध नर नारी सब बिहार सखिया। दूल्हा में बड़े का कमाल सखिया। आज मिथिला नगरिया हाल सखिया, आज मिथिला नगरी निहाल सखिया। चारों दूल्हा में बड़े का कमाल सखिया। तुमके लगी जोगे मुनि जप तप कैलन, जिनके लगी जोगे मुनि तप तप जप तप कैलन, जिनके लगी जोगी मुनि जप तप कैलन। सही हमरा हमरे मिथिले में मेहमान भैलन, सही हमरी मिथिले में मेहमान भैलन। जिनके लागी जोगी मुन जप तप कैलन, जिनके जोगी मुन जप तप कैलन। सही हमरा मिथिल, सही हमरे मिथिल में मेहमान भैलन। आज लोढ़ा से सिकाई, आज लोढ़ा से सिकाई इनकर, आज लोढ़ा से सेके गाल सखिया, आज लोढ़ा से सेके इनकर गाल सखिया। चारों दूल्हा में बड़े का कमाल किया, लोढ़ा से सेके गाल सखिया। चारों दूल्हा में बड़े का कमाल किया। मिथिला नगरिया निहाल सखिया, आज मिथिला नगरिया निहाल सखिया। चारों दूल्हा में बड़े का कमाल सखिया, दूल्हा में बड़े का कमाल। जय श्री राम, जय श्री राम। अब रामचरितमानस 228 दोहे से आगे। ये उस समय की बात है जब श्री रामचंद्र जी जनकपुरी में गए थे और पुष्प वाटिका में गए थे। वहां पे सीता मैया भी आई थी। देखन बा कुंवर दूर आए बै किशोर सब भांति सुहाए, श्याम गौरी किमी कहो बखानी, गिरा आनन नयन बिनु बानी। उसने कहा, दो राजकुमार बाल देखने हैं, किशोर अवस्था के हैं और सब प्रकार से सुंदर, वे सांवले और गोरे रंग के हैं और सौंदर्य में कैसे बखान कहूँ। वाणी बिना नेत्र की और नेत्रों के वाणी नहीं है। मतलब बहुत सुंदर। सीता जी से जाके इनकी सखियां कह रही कि बहुत सुंदर दो राजकुमार हैं जिनका मैं बखान नहीं कर सकती। सुनी हरि सब सखी सयानी, सी ही हति उत्कंठा जानी। एक कही निप सुत तैत आली, सुने जे मुनि संग आए काली। ये सुनकर सीता जी के हृदय में बड़ी उत्कंठा जानकर ये सब सयानी सखियां प्रसन्न हो। तब एक सखी कहने लगी, हे सखी, ये वही राजकुमार जो सुना है कल विश्वामित्र मुनि के साथ आए हैं, जिन निज रूप मोहिनी नारी, किन्हें सौबस नगर नर नारी। वर्णत छवि जहन तह सब लोगु, अवश्य देखी देखन जोगु। और जिन्होंने अपने रूप की मोहिनी डाल के नगर के स्त्री पुरुषों को अपने वश में कर लिया, जहां तहां सब लोग इनकी छवि का वर्णन करें, अवश्य उन्हें देखना चाहिए, ये देखने ही योग्य है। तास वचन अति सिय सुहाने, दरस लागी लोचन अकुलाने। चली अग्र करे प्रिय सखी सोई, प्रीति पुरातन लखई न कोई। उनके वचन सीता जी को अत्यंत प्रिय लगे और दर्शन के लिए उन्हें नेत्र अकुला उठे। उसी प्यारी सखी को आगे करके सीता जी चली। पुरानी प्रीति को कोई लख नहीं पाता। सुमिर सिय नारद वचन, उपजी प्रीति सुनी। चकित विलोकत सकल दिशि, जनु शिशु मृगी सबीर। नारद जी के वचनों का स्मरण करके सीता जी के मन में पवित्र प्रीति उत्पन्न हुई। वे चकित होकर सब और इस तरह देख रही मानो डरी हुई मृग छौनी इधर उधर देख रही। कंकन किंकिन निपुण धुनि सुनी, कहत लखन सन, राम हृदय गुनी। मानो मदन दुदुम्बी दीनी, मनसा विश्व विजय कह दीनी।
कह कीनी। कंकड़ हाथों के कड़े करधनी पाजेब के सब सुनकर श्री रामचंद्र हृदय में विचार कर लक्ष्मण से कहते, ये ध्वनि ऐसी आ रही मानो कामदेव के विश्व को जीतने का संकल्प करके डंके पर चोट मारी जा रही है। जब वो सीता जी वाटिका में आती हैं तो रामचंद्र जी को उनके करधनी पाजेब की आवाज सुनाई देती है। अस कहीं फिर चितई तई ओरा सिंह मुख शशि भय नयन चकोरा भय विलोचन चारु अचंचल मनो असकुच निमि तजे दिगंचल। ऐसा कह श्री राम ने फिर करुष और देखा। श्री सीता जी के मुख रूपी चंद्रमा को निहारने के लिए उनके नेत्र चकोर बन गए, सुंदर नेत्र स्थिर हो गए, टकटकी लगा के देखने लगे, मानो निमि जनक जी के मानो निमि ने जिनका सबसे पलकों में निवास माना गया लड़की दामाद के मिलने प्रसंग देखना उचित नहीं है, उस भाव से सकुचा कर पलके छोड़ दी, पलकों को में रहना छोड़ दिया, जिससे पलकों का गिरना रुक गया। तो एक टक करके उनको देखने लगे। देख इसी शोभा सुख पावा हृदय सराहत बचन नावा जनु बिरंच सब निज निपुनाई बिरंच विश्व का प्रगट दिखाई। सीता जी की शोभा देखकर श्री राम जी ने बड़ा सुख पाया। हृदय वे उसकी सराहना करते हैं, किंतु मुख से वचन नहीं निकालते। वह शोभा ऐसी अनुभव मानो ब्रह्मा ने अपनी सारी निपुणता को मूर्ति मानकर संसार को प्रकट करके दिखा दिया। सुंदरता को सुंदर करे छवि गृह दीप सिखा जनु बरही सब उपमा कवि रहे जुठारी के ही पट तरो विदेह कुमारी। वह सीता जी की शोभा सुंदरता की सुंदर करने वाली वह ऐसी मालूम मानो सुंदरता रूपी घर में दीपक की लौ जल रही हो। अब तक सुंदरता रूपी भवन में अंधेरा था, वह भवन मानो सीता जी की सुंदर दीप शिखा को पाकर जगमग उठा रहा है, पहले से भी अधिक सुंदर हो गया है। सारी उपमाओं तो कवियों ने जूठा कर रहा है। मैं जनक नंदी सीता जी की किससे उपमा दूं? वो सीता जी की बखान नहीं कर पा रहे। श्री शोभा ही बरनी प्रभु आपन दशा विचार बोले सुति मन अनुज सन वचन समय अनुहार। हृदय में सीता जी की शोभा का वर्णन करके और अपनी दशा को विचार कर प्रभु श्री राम से पवित्र मन से अपने छोटे भाई लक्ष्मण से समयानुकूल वचन बोले। तात जनक तनया यह सोई धनुष जगी जही कारण होई पूजन गौरी सखी ले आई तरत प्रकाश फिर फुलवाई। हे तात, ये वही जनक जी की कन्या जिनके लिए धनुष यज्ञ हो रहा है, सखियां इसे गौरी पूजन के लिए आई हैं, ये फुलवाड़ी में प्रकाश करती हुई फिर रही हैं। दास बिलो के अलौकिक शोभा सहज पुनीत मोर मन शोभा सो सब कारण जान विधाता फरके सुभग अंग सुनु भाता। जिसकी अलौकिक सुंदरता देखकर स्वभाव से ही पवित्र मेरा मन क्षुब्ध हो गया, वह सब कारण अथवा उसका सब कारण जो विधाता जाने। किंतु हे भाई सुनो, मेरे मंगलदायक अंग फड़क रहे, मेरे दाहिने अंग फड़क रहे। रघुवंशिन कर सहज स्वभाव मनु कुपंथ पग धरई न काव मोहि अतिशय प्रतीति मन केरी जही सपने पर नाग न हेरी। रघुवंशी का सहज स्वभाव है कि उनका मन कभी कुमार्ग पैर नहीं रखता। मुझे तो अपना मन का अत्यंत विश्वास है कि जिसने स्वप्न में भी पराई स्त्री पर दृष्टि नहीं डाली है। जिनके लही न रिपु न रन पीठी नहीं पावही परितय मनु ढीठी मंगल मंगन मंगन लही न जिनके नाही ते नरवर सोरे जग पाए। रण में शत्रु जिसकी पीठ नहीं देख पाते अर्थात जो लड़ाई में भागते नहीं, पराई से जिनके मन और दृष्टि खींच नहीं पाती, भिखारी जिनके यहाँ से नहीं खाली नहीं जाते, ऐसे श्रेष्ठ पुरुष संसार में थोड़े हैं। मतलब रामचंद्र जी ऐसे हैं, बहुत श्रेष्ठ पुरुष है, लेकिन उनको सीता जी को देख के मुग्ध हो गए। किसमें कोई लक्ष्मण जी में कोई कोई खास बात जरूर है। करत बत कहीं अनुज सन मन सिय रूप लोहान मुख सरोज मकरंद छवि करें मधुप युपान। यूं श्री राम जी छोटे भाइयों से बातें कर रहे पर मन सीता जी के रूप में लुभाया, उनके मुख रूपी कमल की छवि रूप मकरंद रस को भौरे की तरफ पी रहा है। चितमय चकित चहु दिशि सीता कह गए निप किशोर मन चिंता यह बिलोक मृग सावक नैनी जनु जह बरसी कमल चित्र श्रेणी। सीता जी चकित होकर चारों ओर देख रही, मन इस बात की चिंता कर रहा है कि राजकुमार कहाँ चले गए।
वाल्मीकि नैनी सीता जी जहाँ दृष्टि डालती है वहां मानो श्वेत कमलों की कतार बरस जाती है। लता ओठ सब तब सकिन लखाए, श्यामल गौर किशोर सुहाए, देखी रूप लोचन ललचाने, हर्षे जनु ने निधि पहचाने। तब सखियों ने लता की ओर से सुंदर श्याम गौर कुमारों को दिखलाया। उनके रूप को देखकर नेत्र ललचाए हुए ऐसे प्रसन्न मानो उन्होंने अपना खजाना पहचान लिया। थके नयन रघुपति छवि देखी, छवि देखी पलकहि परिहरि निमिष, अधिक सनी देह भय भोरी, सरद ससीहि जन चितव चकोरी। श्री रघुनाथ जी की छवि देखकर नेत्र निश्चल हो गए, पलकों को गिरना छोड़ दिया, अधिक स्नेह के कारण शरीर बेकाबू गया, मानो शरद ऋतु में चंद्रमा को चकोरी देख रही हो। इधर सीता जी भी बेसुध हो गई देखकर। लोचन मग रामई उरानी, दीनी पलक कपाट सयानी, जब सी सचिन प्रेम बस जानी, कहीं न सकई कछु पर सफसानी। नेत्रों की राशि श्री राम जी को हृदय में लाकर चतुर सिरों में जानकी जी ने पलकों के किवाड़ लगा लिया, अर्थात निर्मल ध्यान करना। तब जब सखियों ने सीता जी के प्रेम के बस जाना था, वे मन में सुख कुछ कह नहीं सकती थी। लता भवन ते प्रगट भे, ते अवसर दो भाई, जिनसे जनु जुग विमल विधु, जलद पटल बिल गाय। उसी समय दोनों भाई लता मंडप में से प्रकट हुए, मानो दो निर्मल चंद्रमा बादलों के पर्दों को हटा के निकले हो। शोभा सी सुबह दो वीरा, नील पीठ जल भाट, जल जाब शरीरा, मोर पंख सिर सोहत निके, गुच्छ बीच बीच कुसुम कली के। दोनों सुंदर भाई शोभा की सीमा, उनकी शरीर की आभा नीली और पीले कमल की सी है। सिर पर सुंदर मोर पंख सुशोभित है, उनके बीच बीच में फूलों की कलियों के गुच्छे लगे हैं। बाल तिलक सब बिंद सुहाए, श्रवण सुबह भूषण छवि छाया, विकट विकट कच घुघरवारे, नव सरोज लोचन रत्न नारे। माथे पर तिलक और पसीनों की बूंद शोभा आने, कानों में सुंदर भूषणों की छवि आई है। टेढ़ी भाव में घुंघराले बाले, नए लाल कमल के समान लाल नेत्र हैं। चार चिबुक नशिका कपोला, हास विलास लेत मन मोला, मुख छवि कहीं न जाई मोहि पाही, जो बिलों की बहु काम लजाई। थोड़ी नाक और गाल बड़े सुंदर हैं, और हंसी की शोभा मन को ले, मोल लिए लेती है। मुख की छवि तो मुझसे कहीं नहीं जाती, जिसे देखकर बहुत से कामदेव लजा जाते हैं। उन्मनी मान कम्ब कल गीवा, काम कलब कर भुज बल सीवा, सुमन समेत बाम कर दोना, सांवर कुंवर सखी सुख लोना। वह चिरतल और मणियों की माला है, संग के सदृश सुंदर गला है, कामदेव के हाथी के बच्चे के सोच के समान उतार चढ़ाव कोमल भुजाएं, जो बल की सीमा है, जिसके बाएं हाथ में फूलों सहित दोना है, और कह सकी सांवला कुंवर तो बहुत ही सलोना है। इधर सीता जी को भी रामचंद्र जी बहुत ही सुंदर लगा, और रामचंद्र जी को भी सीता जी बहुत सुंदर लगे। के हरि कटिपट सीख पीत सुधर, सुषमा शील निधान, देखी भान कुल भूषण ही बिसरा सखी न पान। सिंह की सिंह की सी पतली लची कमर वाले पीताम्बर धारण की वो शोभा और शील के भंडार, सूर्य कुल के भूषण श्री रामचंद्र को देख सकिया अपने आप को भूल गए। जय श्री राम, जय श्री राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहुत दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम सिया राम, जय जय राम। दीन दयाल बिरद संभारे, हरहु नाथ मम संकट भार। राम सिया राम जय राम। हुई है वही जो राम रचिरागा, काकर तर्क बढ़ा वो साखा। राम सिया राम जय जय राम।